आपको कब्ज की समस्या रहती है तो बड़ी हरड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह एक प्रकार का लैक्सेटिव होता है जो पेट साफ करने में मदद करता है। बड़ी हरड़ का सेवन करने के लिए इसे पीस लें। इसके बाद गर्म पानी में काला नमक और हरड़ पाउडर मिलाकर पिएं। इससे पेट आसानी से साफ हो जाएगा। बड़ी हरड़ एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है जो शरीर में गर्मी पैदा करने का काम करता है। ऐसे में खांसी और जुकाम से भी राहत मिलती है। ठंड में इसका सेवन कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल करने के लिए पहले बड़ी हरड़ को पीसकर एक पाउडर तैयार कर लें। इसके बाद इसे शहद के साथ खाएं। इससे जल्दी खांसी और जुकाम से राहत मिलती है। अगर आपको घुटने दर्द की समस्या होती है और इससे आराम नहीं मिल रहा तो आप बड़ी हरड़ की मदद ले सकते हैं। इसमें मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी